दादी और उसकी गाय दूसरे शहर जा रहे थे। वे खुशी खुशी हेलीकॉप्टर में बैठे और उड़ने लगे। वे पहुंचने ही वाले थे कि अचानक हेलीकॉप्टर में आग लग गई। घबराकर दादी ने पैराशूट पहना, गाय के ऊपर बैठे और हेलीकॉप्टर से छलांग लगा दी। दोनों समुद्र में गिर गए। गाय को तैरना आता था, लेकिन दादी को नहीं, और वह डूबकर मर गई। गाय किसी तरह किनारे तक पहुंची और जोर जोर से रोने लगी, क्योंकि किसी ने सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया।